एकदम मस्त लग रही है यार। टच कर सकती हूँ तुम्हें मैं? वाह लहू लग गया। नाइस यार। बैक अगेन विद द न्यू वीडियो गाइस। तो आज हमने बिना बोले लड़कियों के नंबर लिए हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर देना। वीडियो के रिएक्शन कुछ इस प्रकार। हाँ जी यस। हाँ कहाँ जा रही हो? हाँ हाँ अच्छा एड्रेस हाँ कहाँ का? हाँ ओह दिल का बढ़ रहा है। हाँ क्यों ऐसे ही मतलब आप आए? हाँ नहीं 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 सॉरी। हाँ। आपको चाहिए क्या? अब रो क्यों रही हो? क्या हुआ? क्या है? थैंक यू। मेरे बालों को टच मत करो तुम। तो क्या करूँ, आपको पसंद नहीं है तो क्यों कटवाऊँ? तो नहीं अच्छे लग रहे तो जाओ। हद है। क्या है? मैं तो ऐसे बैठी हूँ, आप क्या करना है यहाँ? सॉरी। हाँ। नहीं यार। अरे क्या है? आराम से बैठ रहे हो? नहीं आराम से यार। क्या दिल चाहिए? ठीक है यार, एक तो आप बोल नहीं सकते। मतलब कितने रुपए का है? यहाँ क्या मैं छोले भटूरा बेच रही हूँ कि मैं आपको 20 रुपए का दिल निकाल नहीं, मतलब आप आए, आप अननोन पर्सन से आके बोल रहे हो, आपको दिल चाहिए क्या? सामने वाला क्या बोलेगा? नहीं निकाल के दे दूँगा, अभी ले लो। नहीं किस लिए? आप बात तो कर नहीं सकते, नंबर लेके क्या करेंगे? चालू चीज़ बेटा बहुत चालू। सॉरी बट भाई मैं आपको जानती नहीं पहचानती नहीं, मैं आपको एकदम से ऐसे नंबर कैसे आंखें बंद करके दे सकती हूँ? आंखें बंद करूँ? क्यों? फोन लेके भाग गया आप मेरा। नहीं नंबर नहीं दे सकती, सॉरी। नहीं ना जबरदस्ती है। नहीं नहीं इसका नहीं, इतनी जल्दी नहीं। नहीं नहीं सॉरी। क्या? नहीं नहीं क्या है? क्या है? तो क्या करूं? नाइस बट तुम बोल तो पा नहीं हो, काफी मेहनत अच्छे हैं नहीं है? ये बताओ। सीरियसली तुम बोल भी लेते हो? क्या? क्यों नहीं बोल सकता? तो फिर यहाँ ड्रामा करने आए थे आप? बस मैं देख रहा था कि बिना बोले लड़की नंबर देगी नहीं देगी, आखिर मुझे दिखानी पड़ गई। अब बताओ कैसा लग रहा है? क्या इरादा है? ओ यार तुम एकदम मस्त लग रही हो यार। टच कर सकती हूँ तुम्हें मैं? वाओ क्या इरादा? क्या कुछ नहीं। Can I get your number? हाँ तो लड़का बहुत सेक्सी है। हाँ वो दिख रहा है। दिख रहा है। और मैडम क्या हाल है? बोलते भी हो यार,
तुम भाग कर रही हो, इधर बैठो आके। मैं एक्चुअली ना ट्राई कर रहा था यार आप सच में बहुत क्यूट हो। हाँ सच में हाँ जी। बॉयफ्रेंड टाइप हूँ ना। छोड़ दो फिर, अगर है तो नहीं, सिंगल हो ना, रेडी टू मिंगल हो। चलो फिर चलते हैं आज। यार मैं देख रहा था आपकी एक्चुअली, body बहुत ज्यादा। अच्छी है ना। क्या वो वाली कौन सी सेक्सी? मेहनत लगती है, इसीलिए तो बनाई है तुम्हारे लिए। मैं ढूंढ ही रहा था तुम कहाँ हो। अच्छी लग रही है ना। मेहनत करिए। बहुत मेहनत लगती है ना। ओके, थैंक यू। व्हाट्स योर नेम? श्योर, सोहेल। नाइस टू मीट नाइस टू मीट। यू। चलें फिर। चलो एक्चुअली ना मैं देख रहा था कि बिना बोले लड़कियों का नंबर मिल सकता है, नहीं मिल सकता है। चलो ठीक है, बाय बाय। थैंक यू सो मच। व्हाट्स योर नेम? अनु। अनु। सोहेल। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। हियर इज माय इंस्टाग्राम अकाउंट। थैंक यू सो मच।